उठकर सुबह के समय अपने हाथों से पक्षियों को दाना खिलाता है तो उसकी बीमारी हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाती है। ऐसे में अगर आपको किसी की बुरी नजर लगी है तो वो भी खत्म हो जाती है। दोस्तों, नंबर 4, सकारात्मक ऊर्जा के लिए और धन की प्राप्ति के लिए पक्षियों को दाना पानी देने से घर में सकारात्मक ऊर्जा की प्राप्ति होती है, दौलत में बढ़ोतरी होती है। जहां पर गूंगे जानवर को पानी पिलाना, खाना खिलाना बना रहता है तो